नंबर 3 अलाव। नंबर 3 अल्लाह हाफिज। एक छोटा सा क्वेश्चन, अगर बुरा ना बनाए तो पूछूं? प्लीज गुड। ये रनवे की सेंटर लाइन और एज लाइट जो है, ये विजिबिलिटी तो मेरे को टुडे इज टू मच है, तो इसकी कोई रिक्वायरमेंट है या जस्ट अपने गलती से ऑन रह गई है? नहीं, ओमानी की अप्रोच के लिए ऑन की थी दोनों लाइट। वन एट लेफ्ट क्योंकि आईएलएस नहीं आना है, बस तो विजुअल अप्रोच करना है। ओके, थैंक्स, थैंक यू। Hundred above. 50, 40, 30, 20. Retard, retard, retard. Above. 50, 100 above. 30, 40. Thank you.